हेलो गाइस, क्या आपकी कार में भी ऐसी मिसिंग होती है जब आप कार को स्टार्ट करते हो तो इसलिए आप देखो ऑक्सीजन सेंसर का फॉल्ट होता है। ऑक्सीजन सेंसर में कार्बन जम जाता है ज़्यादा। अभी देखो ऑक्सीजन सेंसर देखो कितना इस पर कार्बन जमा है, पूरा डस्ट है। ये डस्ट को पहले क्लीनर से साफ करो, उसके बाद से फिर लगा के फिर चेक। अभी आप देखो क्लीनर से साफ हो गया। अभी इसे वापस टाइट करते हैं ऑक्सीजन सेंसर को। टाइट करने के बाद से गाड़ी स्टार्ट करते हैं। देखो गाड़ी स्टार्ट है, कोई मिसिंग नहीं है। इस तरह से आप भी कर सकते हो।